हेलो गाइस, गुड इवनिंग। वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब भी अच्छे होंगे और लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। और मैं भी लाइफ को बहुत एंजॉय कर रहा हूँ। सो दोस्तों, आज का जो व्लॉग है वो मोटो व्लॉग होने वाला है। हम उदयपुर के आउटकट्स जाएंगे और आपको बिल्कुल दिखाएंगे उदयपुर के आसपास का एरिया, उदयपुर की वादियाँ। और हम काफ़ी हाइट्स पर जा रहे हैं आज। और हम भाई हैं दो तीन, हम तीनों वहाँ पर घूमने जा रहे हैं। तो अब आप हमारे साथ बने रहिएगा और खूबसूरत नज़ारों का लुत्फ़ उठाइएगा और इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। आपने कभी इस तरीके से, इस नज़रिए से कभी उदयपुर को नहीं देखा होगा। सो आपको लगेगा हाँ, उदयपुर बहुत खूबसूरत है। ना सिर्फ सिटी है, उदयपुर के आसपास के भी कई इलाके हैं जो आपको बिल्कुल बिल्कुल देखना चाहिए। यू शुड विजिट उदयपुर। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होगा आपको इस वीडियो को देखकर। सो अंत तक बने रहिएगा एंड प्लीज़, if you like this video, like and share this video and subscribe my channel. Thank you so much.